अस्सलामु अलैकुम बच्चों। क्या तुम्हें पता है जब हमें छींक आती है तो हमें क्या कहना चाहिए? जवाब है अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत बढ़िया। अल्हम्दुलिल्लाह का मतलब होता है सारी तारीफ अल्लाह के लिए है। जब हम छींकते हैं तो अल्लाह हमारी सांस को दोबारा सही कर देता है, इसलिए हमें शुक्र अदा करना चाहिए। देखा बच्चों, छींक आना भी हमें अल्लाह को याद दिलाता है। तो अगली बार जब छींक आए तो भूलना मत कहना अल्हम्दुलिल्लाह।